जी अस्सलाम वालेकुम। ये पीसीबी आई है हमारे पास। ये पैल में, डॉलर्स में, ओरिएंट में, कैनवर्ड में, चेंगोरोबा में और काफ़ी और जो है ब्रांड उनमें इस्तेमाल की जाती है। तो ये जो पीसीबी है इसमें उन्होंने एरर बताया है कि इसमें E5 का एरर है। तो E5 का जो एरर है ये देखते हैं अब हम इसको क्यों किस वजह से है। तो ये खोल लेते हैं। देखने में तो बहुत साफ़ सुथरी नई पीसीबी है। तो इसमें E5 का एरर जो है ये बेसिक एरर जो होता है ये कम्युनिकेशन का एरर होता है। जब कम्युनिकेशन आपस में ना हो, ये जो वायर होती है ये वाली ब्लैक आपको नज़र आ रही होगी, ये कम्युनिकेशन की होती है। अगर इसमें और ये जो पीसीबी हमारी पड़ी है इंडोर की, इसमें आपस में कनेक्शन इसमें ना हो तो ये एरर आता है। तो अब हम इसे खोलते हैं। खोलने के बाद देखते हैं कि ये एरर जो है ये हमारा किस वजह से आ रहा है। पहले इसको चेक करते हैं, इसकी पहले चेकिंग, कूल चेकिंग करते हैं, फिर इसके बाद इसको देते हैं हम वोल्टेज। तो हमें सारा जो भी होगा इसका पता चल जाएगा। तो कई एरर जो होते हैं कई वजह से आ जाते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है कि इसमें एरर जो है ये आए। तो बाद औक़ात ये भी होता है कि उधर से आई तो एरर और है, और इधर हमने चलाया तो एरर और हो जाए। ये भी मसले कई दफ़ा हुए हैं। तो बाद औक़ात एरर ख़त्म भी हो जाते हैं, वो एरर नहीं आता, कोई और एरर आ जाता है। ऐसा भी सिलसिला हो सकता है, क्योंकि बाद औक़ात ये सिलसिले ऐसे कई दफ़ा हुए हैं। तो इसे खोल के ही हम देखते हैं, इसको चला के देख लेते हैं कि इसमें कौन सा एरर जो है वो आ रहा है। तो ये देखें, ये मैंने ली खोल। अब इसे जो ही ये खोल लेते हैं तो ये देखें, इसको बॉक्स को हम रख देते हैं इधर, ये हम रखते हैं इधर। तो इसको हम ऐसे ही पहले सबसे इसे कूल चेकिंग तो हमने कर ली है इसकी। कोई ऐसी चीज़ हमें बाहर तो कोई चीज़ ख़राब या फटी हुई नज़र नहीं आ रही, या कोई चीज़ ऐसी हुई जो ब्लास्ट हुई हुई, या कोई चीज़ भी नहीं है, सही है। तो सबसे पहले हम इसकी एसएमपीएस सप्लाई चेक करेंगे कि उसमें वोल्टेज जो है वो हमारे प्रॉपर आ रहे हैं, क्योंकि E5 के एरर में ये भी सिलसिला होता है कि इसमें जो है ये जो एसएमपीएस ये आईसी लगा हुआ है, ये ख़राब होने की वजह से भी इसमें जो है एरर आ सकता है। कुछ चीज़ शॉर्टेज हो जाए, 100 मसला इसमें आ जाते हैं कुछ जिनकी वजह से ये एरर आता है। तो सबसे पहले मैं इसको ये देखें, इसकी जो वायरें हैं ये लगी हुई सारी, तो ये मैं निकाल लेता हूँ। तो यूँ ही मैं निकालता हूँ। तो अब हम इसको देते हैं अलग से वोल्टेज। तो देखते हैं कि यहाँ पे इसके एसएमपीएस सप्लाई ऑन होती है या लाइटें या नहीं ऑन हो रही हैं, क्या है ये देख लेते हैं अभी। तो ये ऑन करने से पहले एक चीज़ ये है इसमें, तो इसको पहले हम इसको खोल लेते हैं। इसके नीचे भी देख लेते हैं कि इसके नीचे कोई ऐसी चीज़ ना हो ख़राब हुई हुई, ऐसा भी मसला हो जाता है। इसको खोलते हैं पहले हम। ये देखें, ये स्क्रू इसके लगे हुए हैं और अभी तक ये पीसीबी ओपन नहीं हुई। ये देखें जी, ये खोल लेते हैं हम इसको, सारे स्क्रू खोल के। तो हम इसको उतार के इसका देख लेते हैं। हो सकता है कि इसके अंदर कोई ऐसी चीज़ ना हो, इससे वोल्टेज दें तो चीज़ ब्रस्ट भी हो सकती है या कोई और चीज़ हो सकती है। इसलिए इसको पहले खोल के चेक कर लेना चाहिए कि कोई ऐसा मसला ना हो कि कोई चीज़ इसमें ख़राब हो, तो फिर बाद में मसला बनता है। बाज़ औक़ात ये होता है कि चीज़ ख़राब है, E5 आ गया, इसका IPM फटा हुआ है, या ये वाला कोई इसका IGBT ख़राब है, या कोई और चीज़ बर्न हुई हुई है, तो इस वजह से इसकी हम लगाएं तो फिर दोबारा ज़्यादा मसला हो जाए। इसके लिए इसको खोलना बेहतर है। वैसे ही वो इसको दें करंट तो ये मसला ना बन जाए। तो इसको खोल लेने में कोई हर्ज नहीं होता, तो कोई मसला नहीं बनता। बेहतर होता है खोल लेना इसको, क्योंकि E5 का एरर है। हो सकता है कि अंदर से कोई चीज़ इसकी बर्न हुई हुई हो, तो हम वैसे ही इसको वोल्टेज दे दें तो इसमें कोई चीज़ और काम बढ़ जाए इसका। तो बेहतर हमने इसको खोल लिया है। तो खोल के ये देखो, ये खोल के रखा। तो इसमें अब देखें कि कोई भी ऐसी चीज़ जो हमें नज़र आ रही है, तो कुछ नहीं हुआ नज़र आ रहा, बर्न हुआ सब कुछ ठीक है। तो अब हम इसको वोल्टेज देते हैं। तो यूँ ही जो देखें वोल्टेज आते हैं इसको, तो हमें इसकी जो भी कंडीशन हुई वो हमें क्लियर पता चल जाएगी। ये मेरा नंबर लिखा हुआ है। काफ़ी बंदे जो हैं फ़ोन करते हैं, नंबर बताएं नंबर बताएं। मेरा सामने वीडियो का नंबर होता है भाई,
और ये चेक कर सकते हैं आप इसे, ये देखें मैंने इसको दोनों पे, ये NAC और ACL पे है ये, तो लगा दिया। अब तो ये रिएक्टर मैंने इसका लगा लिया है। तो अब मैं इसे वोल्टेज यहाँ पे दे के जो ही चेक होगा ये हमें पता चल जाएगा। ये देखें, इस पे फोकस करना जी आपने, देखना इस यहाँ पे कि इस जगह जो है ये लाइटें हमारी ऑन हो रही हैं या नहीं हो रही। सबसे पहले ये देखें, ये लाइटें तीनों ऑन हो के और ये ऑफ हो गई। इस कंडीशन में जो PCB है ये हमारी ठीक बता रही है हमें, तो इसमें कोई मसला नहीं है, ये ठीक बता रही है। एरर जो है ये इसका एरर आ रहा है सेंसरों का। तो इसको अब हम करते हैं डिस्चार्ज। तो डिस्चार्ज करके इसके करते हैं कम्युनिकेशन। तो अब हमें कम्युनिकेशन पे पता चलेगा कि यहाँ पे इसके जो वोल्टेज हैं ये कम्युनिकेशन पे चेक करते हैं हम, तो चलती है या PCB ऑन होती है या कौन सा एरर आता है। ये हमने लगा दिया इसका कंप्रेसर जी। कंप्रेसर लगाने के बाद इसको ये लगा दिए इसके सेंसर। तो हमारी कूल्ड चेकिंग भी होगी, वोल्टेज वाली भी होगी। तो अब हम इसको ऑन करके कम्युनिकेशन पे चेक करते हैं कि कम्युनिकेशन पे, ये देखें ये ब्लैक वाली कम्युनिकेशन पे लगेगी वायर हमारी, और ये देखें, और ये जो है ये लगेगी L पे, ये इधर ले से इस तरफ से आती है L पे, और ये देखें ये लग गई हमारी N पे। तो यूं ही हम इसको ऑन करते हैं तो और कोई चीज़ रह तो नहीं गई, नहीं, ठीक हो गया, ओके हो गया। तो ये देखें ये हमारी L वाली हम इधर लगाते हैं। ये कोशिश करके L और N गलत नहीं लगानी आपने, लेकिन AC में अक्सर लोग ये कहते हैं कि कुछ नहीं होता, लेकिन फिर भी आपने, क्योंकि हमने इधर निशान लगाए हुए हैं, ये देखें स्विच पे मैंने काफ़ी दफ़ा लगाई, ये ऊपर वाली तरफ L और N के सही हैं हमारे। तो हम, ये रिमोट है इसका, तो अब देखते हैं कि इसमें कौन सा एरर आता है, या ऑन होती है PCB या नहीं। ये सीरीज में हमने लगा दिया अब इसको। तो ये देखें लाइटें हो गई ऑफ, तो हो, ये देखें ये मैंने गलत, ये देखें यहाँ पे ऑन, ये ऑफ दोबारा करना पड़ेगा। तो ये अब लेगा टाइम हमारा, तो वरना हम इसको टाइम ज़ाया करने से पहले है कि इसको डिस्चार्ज ही कर लें तो हमारा टाइम बच जाए। दोबारा ऑन करते हैं, देखते हैं इसको। ये भाई हमने यहाँ पे लगा दिया। तो ये देखें यहाँ पे जो ही मैं इसको ऑन करता हूँ, ये देखें ऑन कर दिया। तो ये देखें अब कंप्रेसर को, ये देखें अब ये इसके, ये देखें तीनों लाइटें चल रही हैं, और इसके, हाँ जी देखें दो लाइटें जो हैं ये ब्लिंक कर रही हैं, और जो LED 3 है वो ब्लिंक नहीं कर रही, वो मुसलसल चल रही है। तो इसमें ये एरर आ गया अब। तो अब इसको कुछ टाइम देते हैं हम, तो देखते हैं कि ये 16 सेट टेम्परेचर 16 है इसका। तो कुछ टाइम देते हैं कि ये एरर कोई और आते है या नहीं। कैमरा करते हैं थोड़ी देर ऑफ हम, यूं ही एरर आता है तो आपको मैं दिखाता हूँ। ये देखें ये रिले ऑन हो रही है, तो ये दोबारा ऑफ हो गई, ऑन हो रही। तो देखते हैं कुछ देर बाद इसको चेक करते हैं हम, और ये 15 मिनट हो गए इसको। तो ये अभी तक इसने कोई भी एरर जो है ये शो नहीं किया इसने। तो ये सेट टेम्परेचर 16 है, तो इसलिए इसको, ये देखें इधर एरर आ रहा है, वैसे एरर नहीं। तो इसको करते हैं हम ऑफ़। तो ऑफ़ करके ये देखें प्लग आउट कर दिया मैंने इसको। तो लिहाजा अब इसमें देखना ये है कि इसमें जो एरर आ रहा है ये एरर क्यों नहीं आ रहा, कंप्रेसर स्टार्ट नहीं ले रहा, तो क्यों नहीं ले रहा। सबसे पहले हम इसको करते हैं भाई डिस्चार्ज, जो कि ज़रूरी है। कोई ऐसा मसला हो सकता है इसमें और बहुत ज़्यादा होते हैं। अब मैंने इसको कर दिया है, डिस्चार्ज कर दिया है। तो ये देखें ये भी उतार लेते हैं हम। उतारने के बाद इसमें सबसे पहले चीज़ है कि जो इसकी SMD रेजिस्टेंस लगी हुई हैं ये वाली, ये हम चेक करेंगे। सबसे पहले ये चेक करेंगे, ये जो लगी हुई हैं इसके जो साइडों पे, जो ये देखें ये IC लगा हुआ है, ये LM358 लगा हुआ है, इसके जो साइडों पे लगी हुई हैं इसके, जो इसको कंट्रोल करती हैं, ये चेक करेंगे। सिर्फ 2 और 3 जिसमें मसला आ जाता है। तो सबसे पहले ये देखें, ये मैं चेक कर रहा हूँ, ये है 7.5K की, ये देखें। तो यूं ही मैंने चेक की, मीटर चेक करवाएं, देखें ये रीडिंग मीटर पे हमारी ये दे रही है, ठीक है। और इसके बाद ये देखें इसका नंबर है R84, और इसके बाद कर रहे हैं हम 85 नंबर, ये चेक करते हैं हम। तो इसकी भी 7.5 की रीडिंग आनी चाहिए हमें, अगर मिल रही है तो ये ठीक है, वरना ये चाहिए। देखें चेक करवाएं, ये देखें इसकी भी 100% रीडिंग ठीक आ रही है जी, ये भी हमारी ठीक है। और इसके बाद ये चेक कर लेते हैं हम, ये लगी हुई है इस दूसरा ये IC लगा हुआ ऑपरेशनल IC, ये नज़र आपको आ रहा होगा ये वाला। इसके बाहर वाली ये वाली लगी हुई है, इसे चेक कर लेते हैं, ये भी 7.5K की है। तो इसकी रीडिंग भी देख लेते हैं अब हम। तो ये देखें ये भी इसकी रीडिंग भी हमें 100% ठीक मिल रही है 7.5K। तो ये 1K की लगी हुई है ये 2, ये चेक कर लेते हैं अब हम।
ये भी ठीक है, और इसके बाद ये चेक कर लेते हैं हम, तो ये भी हमारी ठीक है, ये भी सारी ठीक हैं। तो अब इसमें अगला जो प्रोसीजर है वो इसके वोल्टेज दे के इसके आईसीयू के ऊपर करंट चेक करते हैं, वोल्टेज चेक करते हैं कि हमें पूरे मिल रहे हैं या नहीं। तो ये देखें, फिर हम इसको लगाते हैं इधर। कोई भी काम हो उसको तरीके से किया जाए तो उसका ये सारी चीज़ों की समझ आ जाती है। तो ये देख के करना चाहिए, समझ के, और वीडियो एक दफ़ा नहीं 2 दफ़ा 3 दफ़ा देखा करें ताकि आपको इसकी पूरी समझ आए, तो आप काम खुद कर सकते हैं। ये देखें, अब मैं इसके चेक करने लगा हूँ वोल्टेज। इसके वोल्टेज पहले चेक करूँगा। ये देखें, ये लगा हुआ है, ये जो आईसी ऑपरेशन आईसी है इसका नंबर होता है 2303, और ये चेक करेंगे। अब हम 2 आते हैं इसमें लगे हुए, तो ये चेक कर लेता हूँ मैं, क्योंकि इसमें कोई ऐसा मसला आ जाता है। तो इसके वोल्टेज, ये देखें, मीटर को लगाता हूँ मैं वोल्टेज पे। तो जो ही वोल्टेज पे लगा के इसको जो ही ऑन करेंगे, ये देखें आप, ये वही लाइटें इसकी चल के जो है, पहले सबसे इसके वोल्टेज चेक कर लेते हैं हम कि यहाँ पे जो 5 वोल्टेज हैं ये आउटपुट हमें मिल रही है या नहीं। ये देखें, चेक कर रहे हैं वोल्टेज, पहले सारे इसके स्टेबल देखने हैं जी। ये देखें, इकट्ठा दिखाएं जी, रेगुलेटर भी साथ, ये 5। इसके बाद यहाँ पे हम देखते हैं कि 15 वोल्टेज हमें मिल रहे हैं या IPM पे नहीं। ये मिल रहे हैं, इसके 15 वोल्टेज मिल रहे हैं। अब इसके बाद आ गया हमारा ये वाला आईसी, इस पर भी देखते हैं कि 15 वोल्टेज यहाँ पे हमें मिल रहे हैं या नहीं। ये देखें, इस पर भी 15 वोल्टेज जो हैं ये हमें स्टेबल मिल रहे हैं। तो इसके ये आईसी सारे ठीक हैं और वोल्टेज मिल रहे हैं, आईसी का नहीं अभी पता। तो आईसी चेक करने के लिए सबसे पहले ये देखें, ये डॉट का निशान लगा हुआ है, जब ओपन करके तो पूरा दिखाएं इनको। ये देखें, अब मैं सारे वोल्टेज यहाँ पे चेक करता हूँ। ये देखें, ये चेक पॉइंट कोशिश करें कि चेक पॉइंट से चेक किया जाए, वो चेक करेंगे वोल्टेज। ये देखें, इस पे वोल्टेज हमारे जो हैं ये आ रहे हैं पूरे, और ये पिन नंबर 2 पे भी ये देखें पूरे सही वोल्टेज हैं। अब पिन नंबर 3 पे भी मैंने चेक कर लें, ठीक है, यहाँ पे ग्राउंड है। अब यहाँ पे पिन नंबर 5 पे वोल्टेज जो है ये देखें, ठीक है। आईसी की जो होती है ना रीडिंग, ये देखें, यहाँ 1 नंबर, यहाँ 2 3 4, यहाँ पे 5 6 7 8 इस तरह पड़ जाती है। अब यहाँ पे भी वोल्टेज ये हमें 5 मिलने चाहिए, वो चेक करें जी। इस नंबर पे भी 5, इस पिन पे भी 5 वोल्टेज जो हैं ये हमारे स्टेबल हैं। और ये देखें, यहाँ पे चेक करें, इस पिन पे भी, इस पे भी जो 5 वोल्टेज हैं ये देखें, ये हमारे स्टेबल यहाँ पे हमें मिल रहे हैं। तो ये इसमें रेजिस्टेंस से भी ठीक है, इसकी ज़ाहिर बात है कि सब कुछ ठीक है। तो इसकी बाद आ गई बारी इसकी आईसी की, जो इसका ओपैम सर्किट आईसी होता है ये, यहाँ पे हमें 15 वोल्टेज ये देखे मिल रहे हैं जी, पिन नंबर 8 पे, ठीक है जी। अब पिन नंबर 1 पे वोल्टेज चेक करें जी, ठीक है जी, पिन नंबर 1 पे वोल्टेज मैंने चेक कर लिए। ज़रा इसको ज़रा जूम करके फुल दिखाएं आईसी को, ज़रा आईसी को फुल जूमिंग मैं चेक करवा रहा हूँ ऐसे। ये देखें जी, ये ग्राउंड मैंने इधर से ले ली, ठीक है, और ये सारी पिनों पे मैंने वोल्टेज चेक कर ली। ये ग्राउंड है, यहाँ पे भी ठीक है, यहाँ पे भी ठीक है, सारी पिनों पे वोल्टेज ठीक आ रहे हैं। अब इस पे चेक करना ये है कि इसकी जो यहाँ पे इसकी ऑफ करते हैं हम, इसको डिस्चार्ज करने के बाद इसका IPM की लो साइड जो है वो चेक करेंगे कि लो साइड में तो मसला नहीं कोई ऐसा आया कि इसकी जो लो साइड है वो फॉल्टी है। तो इसकी लो साइड जो है इसमें मैं इसको लगाता हूँ, ये देखें यहाँ पे, तो इसकी लो साइड में चेक करने लगा हूँ। अब लो साइड में ये मसला इसमें चेक करूँगा कि इसमें जो इसकी पल्सें वाली हैं, पल्स वो ठीक हैं या नहीं है, तो वो मैं सारी चेक करूँगा इसकी। तो अगर इसमें कोई फॉल्टी हुई तो ये देखें, इन दोनों की रीडिंग जो है सेम तकरीबन होनी चाहिए। ये देखें आप, यहाँ पे है इस पिन की, ये पिन नंबर देखें यहाँ पे है 5 की सॉरी, और अब पिन नंबर 6 की भी मैं आपको चेक करवा देता हूँ। ये देखें जी, ये पूरी रीडिंग है इसमें 6 में पूरी आ रही है। इसी तरह मैं सारी पिनें इसकी देख रहा हूँ, तो जाहिर है कि सारी चेक करनी पड़ेंगी मुझे। तो ये यहाँ तक ये सारी पिनें जो हैं इसकी, ये इसकी रीडिंग ठीक आ रही है हमें, तो इसका मतलब है इसकी लो साइड जो है प्रॉपर ठीक है। तो अब इसमें जब एरर ना आए या ना हो, इसमें एक चीज़ ये होती है कि बार बार जब अटैम्प्ट करता रहता है तो इसमें एरर नहीं आता। तो अब हम इस पे ये चेक करेंगे कि इस पे जो है इसके जो लॉजिक पल्स आ रहे हैं, इस पे जो स्टार्टिंग यहाँ पे आ रही है, इसको जो मैक्रो प्रोसेसर दे रहा है ये वाला, तो ये हम चेक करेंगे कि यहाँ पे ये इसके जो है मैक्रो प्रोसेसर इसको जो इसको स्टार्टिंग दे रहा है चलने के लिए, वो देता है या नहीं है, इसमें मसला है या और कोई इसमें मसला बाहर नहीं नज़र आ रहा। तो हम इसको चेक करेंगे अब। तो ये अब हमने इसको
ये कम्युनिकेशन कर ली है मुकम्मल। अब इसकी देखनी ये है कि इसमें जो 6 लॉजिक पल्स इसमें आती हैं वो डीएसओ बताएगा हमें कि कंप्रेसर हमारा क्यों स्टार्ट नहीं हो रहा, एरर भी नहीं आ रहा। तो ये हम इसको करते हैं यूं ही, ये देखें लगा दिया। तो इसको अब यहाँ पे लगाना पड़ेगा हमें, ये देखें जी, ये हमने निकाल लिया इधर से। तो अब इसकी ये देखें प्रॉब निकालें जी। भाई शायद भाई ज़रा एहतियात से ना आपने करना है काम। तो ये 6 की 6 हम चेक करेंगे। यूं ही चेक करते हैं तो आपके सामने आपको पता चलेगा। ये देखें अभी ये ऑफ है, ये मैंने इधर लगा लिया। ये इसके सॉरी यहाँ पे आईपीएम के ऊपर रखता हूँ मैं। तो ये देखें अभी यहाँ पे, अभी ये देखें एक मिनट जी मैं बताता हूँ आपको, क्योंकि इधर ज़रा एहतियात का काम होता है, बड़ी मुश्किल होता है, ज़रा एहतियात से करना पड़ता है ये। हाँ जी चलो जी, ये देखें यूं ही लगाया। ये शाह साहब ने ऑटो किया। तो ये देखें अभी यहाँ पे, ये देखें थोड़ी देर के बाद ये देखें पल्स, ये देखें ये पल्स आ गए, चले गए। ठीक है, ये ऐसे होता है ये काम। तो इसके अब करेंगे हम ऑफ, दूसरा चेक करेंगे, दूसरे को करेंगे ऑफ करेंगे। तो इसको हर दफ़ा आपने डिस्चार्ज करके इसके ऐसे ही 6 के 6 जो गेट हैं ये चेक करने हैं। तो इसके अब बाद ये हो गया डिस्चार्ज। अब मैं इसको दोबारा लगाता हूँ। तो ये देखें अब कि यहाँ पे मैं चेक इसको करता हूँ। तो इसका अगला गेट जो है वो चेक कर लेते हैं हम। इसको जो है ना अकेली चीज़ जो है इसकी चेक करनी पड़ेगी आपको। 1 मिनट जी शाह साहब, 1 सेकंड ज़रा, बस 1 सेकंड ज़रा, बहुत याद का काम है ये। अगर इसकी डबलिंग हो गई तो आपका जो मैक्रो प्रोसेसर है वो आपका अगर ख़राब नहीं भी है तब भी वो ब्लास्ट हो जाएगा। इसलिए इसको जब भी आपने करना है तो बड़ी ही एहतियात से काम करना है इसका। तो अब ये पिन नंबर 2 में चेक करने लगा हूँ इसकी। ये देखें अब यहाँ पे चेक करेंगे। तो हर दफ़ा आपने इसकी पूरी जो है रीडिंग देखनी है कि किस तरह है। ये चेक कर चलाएं शाह साहब। ये देखें जी डबल जल्दी ज़रा, ये देखें जी, ये अब ये देखें यहाँ पे, ये देखें अभी ये पल्स अभी नहीं आया। ये देखें यहाँ पे पल्स इसके जो है ये नहीं शो नहीं हो रहे हमें। तो इसका मतलब ये देखें ये ठीक शो नहीं हो रहा है। इसका मतलब ये है कि इसमें अब जो मसला है ये आपको पता चल गया होगा और हमें भी पता चल गया है ये कि इसमें जो प्रॉब्लम आ रही है इसकी जो मैक्रो प्रोसेसर लगा हुआ, ये देखें ये कभी इसमें E5 का एरर दे देगा, कभी एरर ये नहीं देगा। तो मसला ये है कि ये इसकी जो 6 लॉजिक पल्स जा रही इधर से वो कभी एक को करंट दे रहा है, कभी नहीं दे रहा। तो जिसकी वजह से ये एरर इसमें आ भी नहीं रहा और आता है तो E5 का बड़ी देर के बाद आएगा। तो अब इसका हमारे पास और हल कोई नहीं, इसका रिपेयरिंग का कोई हल नहीं इसका कि हम करें। और देखें इसको हमने किसी भी तरह कोई भी सोल्डर इसको सोल्डर नहीं लगाया, बिल्कुल नहीं लगाया। ये हमने कूल्ड चेकिंग की, इसकी बाकी चीज़ें देखी, इसके वोल्टेज देखे। वोल्टेज देखने के बाद फ़ौरन हमने डीएसओ से इसको चेक कर लिया। तो हमें पूरा रिजल्ट जो इसका है वो मिल चुका है। शुक्रिया जी वीडियो देखने का। इसके साथ ही जी खुदा हाफिज़।